أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم قاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين فلا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون صلوات دينين إرشاد پروردگار عالم ہے اور حق کو باطل میں نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ جبکہ تم جانتے ہو. حضرات میں نے دو مجلسوں میں اپنے عشرے کی تمہید عرض کی. پہلی مجلس میں میں نے یہ بات پڑھی کہ ہر موقع پر تاریخ قابل اعتبار نہیں, اور دوسری مجلس میں میں نے کچھ حق علی کے تعلق سے آپ کی خدمت میں عرض کیا. درحقیقت یہ دونوں تقریریں میری آنے والی تقریروں کی تمہید تھی, اور میں چاہتا تھا کہ میرا مضمون اچھی طرح لوگوں کے ذہن نشین ہو جائے. میں پھر آج آپ کی خدمت میں ایک گزارش یہ کروں گا کہ میری تقریروں کو جذباتی ہو کے نہ سنیے. سینٹیمنٹ سے کھیلنا میرا کام نہیں ہے. میں جو عرض کر رہا ہوں اس کو ٹھنڈے دل سے سنجیدگی سے سنیں, اور میں جو کچھ بھی عرض کر رہا ہوں یہ رسول کے گھر کی بات ہے, میرے گھر کی بات نہیں. جو کوئی یہ سوچے کہ اپنے گھر کی بڑائی کے لیے یہ کر رہے ہیں یا اپنے خاندان کو اونچا بنانے کے لیے یہ کر رہے ہیں یا اپنے کہیں سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے یہ کر رہے ہیں, نہ میرا کوئی خاندان کا معاملہ ہے نہ میرے گھر کا معاملہ ہے نہ مجھے اس سے کوئی فائدے کی دنیا میں امید ہے, یہ سب کچھ نہیں ہے. اب رہ گیا یہ کہ یہ جو کچھ بھی گفتگو ہے تاریخی پس منظر میں, یہ اس بزرگ کے گھرانے کی بات ہے جس کا آپ کلمہ پڑھتے. تو جس کا آپ کلمہ پڑھتے ہیں, جو آپ کا رسول ہے, جس کو اللہ نے 124,000 پیغمبروں کا سردار بنا کے بھیجا ہے, اور جس کے ذریعے اللہ نے انسانوں کی نجات کا آخری میسج بھیجا ہے, اگر اس کے ساتھ یا اس کے خاندان کے ساتھ, اس کے اپنے کیریکٹر کے ساتھ یا اس کے بزرگوں کے کیریکٹر کے ساتھ یا اس کے خردوں کی جانوں کے ساتھ تاریخ نے ناانصافی کی ہے اور ہم اس کی انکوائری کریں تو کیا یہ کوئی جرم ہے؟ کیا یہ کوئی جرم ہے؟ تو یہ تصور کہ یہ تیرا ہے, یہ میرا ہے, یہ ان کے ہیں, یہ اپنے ہیں, یہ فلاں ہیں, یہ فلاں ہیں, یہ سب سے میری تقریر نہ سنیے. میں عمر کی اس منزل سے گزر چکا ہوں جہاں جذبات سے کھیلا جاتا ہے. میں ٹھنڈے دل سے اپنے سارے سامعین سے گزارش کروں گا, نوجوانوں سے بھی, جوانوں سے بھی, بزرگوں سے بھی, اور جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے اور جو جو سن رہا ہے,
वो ये सोच के सुने कि ये बातें जो ये शख्स पढ़ रहा है ये वाकई गौरतलब हैं कि नहीं है। अगर गौरतलब हैं तो अपने कीमती वक्त में से थोड़ा सा वक्त दे के उस पर गौर कीजिए। और हमाया आपने, ये है मकसद। इस्लाम की तारीख ने रसूल के साथ और रसूल के बुजुर्गों के साथ और रसूल के बाद वालों के साथ इंसाफ नहीं किया, ये दावा है। अब इंक्वायरी शुरू हो रही है, आप होशियार रहिएगा। दावा यह है, हमारा कहना यह है, हमारा सबमिशन यह है कि रसूल के साथ, उनके पर्सनल कैरेक्टर के साथ भी, उनके बुजुर्गों के कैरेक्टर के साथ भी, उनके खुर्दों के साथ भी, खुर्द माने छोटे और जोर से बाद वाले उनके, तारीख ने इंसाफ नहीं किया। क्या असबाब थे, क्या अवामिल थे, क्या रीजन थे, क्या सबब थे, ये हम नहीं कह सकते, इंक्वायरी में सामने आएंगे। लेकिन हमें दिलचस्पी जो कुछ है वो अपने रसूल के खानदान और उनकी जात से है। हम अपने रसूल को मौर्रखीन के लिए छोड़ दें, ये हमसे न हो पाएगा। अब आप सुनिए कि रसूल के खानदान के साथ ये नाइंसाफी हुई कि मौर्रख ने खानदान रिसालत को काफिर लिखा। जिन चचा ने रसूल को पाला था उनके साथ नाइंसाफी ये की गई कि उनको काफिर का खिताब दिया गया। जिन बीबी ने रसूलुल्लाह की 25 साल खिदमत की और जिनकी दौलत ने इस्लाम को परवान चढ़ाया, उनकी उम्र के सिलसिले में तारीख ने गलत बयानी से काम लिया। रसूल के जाती किरदार के सिलसिले में तारीख ने 40 बरस तक उनको एक आम आदमी लिखा जैसे हम अशुमा होते हैं और उनकी रिसालत का और उनकी अजमत का इकरार नहीं किया। 40 बरस के बाद जब उनकी रिसालत और अजमत का इकरार किया तो उनको जिब्राइल का शागिर्द बताया, समझ में आया आपकी। और उसके बाद फिर आगे जाके तारीख ने ये ज्यादती भी की कि बाद जगह पर उनको आम इंसानों का सा इंसान दिखाया कि जिससे भूल भी होती है, खता भी होती है, गलती भी होती है। ये तमाम चीजें हैं, ये रसूलुल्लाह के बुजुर्गों और रसूल के साथ हुआ। और उसके बाद फिर रसूल की औलाद के साथ नाइंसाफी की गई। दुनिया से रसूल की बेटी नाराज उठी जबकि उनकी रहलत रसूल के 6 महीने के अंदर हो गई। रसूल के भाई दामाद दावत अशीरा में वादा करने वाले और जिंदगी भर साथ रहने वाले अली की मुखालिफत की गई, और इतनी मुखालिफत की गई कि दुश्मनान अली का एक बहुत बड़ा तबका तारीख के अंदर पैदा हो गया। इमाम हसन से हुकूमत छीनी गई और उनको जहर दिया गया जो रसूल के बड़े नवासे थे। इमाम हुसैन को करबला के मैदान में 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद किया गया और उस पर खुशी मनाई गई और उस पर मसरत की गई और उसके ऊपर नजर के रोजे रखे गए और उस पर मन्नत बढ़ाने के लिए मस्जिदें बनाई गईं। सुना आपने, ये सब तारीख के अंदर लिखा है। हमारा कहना यह है कि ये कौन से असबाब व अवामिल थे जिनके नतीजे में ये सारे वाकयात हुए हैं और जिनके नतीजे में ये सारे मामलात हुए हैं, हमें इसकी तहकीक करना है और इंक्वायरी करना है। इसलिए कि कुरान हमको ये हुक्म दे रहा है कि हक को बातिल में न मिलाओ और हक को न छिपाओ। हम ये महसूस कर रहे हैं कि अहले बैत के मामले में, रसूल और खानदान रसूल के मामले में हक को बातिल में मिलाया भी गया है और हक छिपाया भी गया है। लिहाजा हम तहकीक करके दूध का दूध पानी का पानी करना चाहते हैं। और एक चीज ये भी अर्ज कर दूं मैं कि इस तकरीर का मकसद और इस अशरे का मकसद
ये हरगिज नहीं है कि मैं अपनी तकदीरों से मुसलमानों में इख्तलाफ पैदा करूं, बल्कि मेरा यह कदम इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की तरफ है। इसलिए कि एक चीज अगर सही नहीं मालूम होती तो इख्तलाफ होता है। आज जमीन गोल है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है, इसलिए कि सही बात मालूम हो गई है। आज दुनिया सूरत के गिर्द घूम रही है, इसमें कोई इख्तलाफ दुनिया में नहीं है, एक आवाज भी इसके खिलाफ नहीं है कि सूरत के गिर्द नहीं घूम रही है, सूरज घूम रहा है। पहले लोग कहते थे सूरज घूम रहा है दुनिया के गिर्द, अब लोग कहते हैं तहकीक और इल्म है ना, तो इल्म का काफिला जब आगे बढ़ाओ, तहकीक बढ़ी तो मालूम है नहीं सूरज नहीं घूम रहा है, दुनिया घूम रही है सूरज के गिर्द। तो अब कोई इख्तलाफ नहीं रहा, सब लोग एक बात कह रहे हैं। सैकड़ों बीमारियों के सिलसिले में, मेडिकल साइंस में सैकड़ों बातें ऐसी हैं जो थ्योरियां, मैं मेरा सब्जेक्ट नहीं है जो मैं मिसालें दूं, लेकिन ये कि आप सब जानते हैं कि बहुत सी थ्योरियां बदल गई हैं, नजरियात बदल गए हैं। डॉक्टर कहते हैं पुरानी बातें थी, अब नहीं है, ये नहीं है। बुखार में खाना बंद कर दिया जाता था एक जमाने में, अब नहीं बंद किया जाता। तो अब कोई झगड़ा थोड़ी है इसके अंदर, एक बात आ गई तहकीक से, इल्म जो बात कह दे वो साबित हो जाती है। तो अजीजान गिरामी, हम ये चाहते हैं कि एक बात साबित हो जाए ताकि मुसलमानों के दरमियान इत्तेहाद हो जाए उस मसले में। इसी तरीके से वन बाई वन करके इत्तेहाद करते जाइए। अब रह गया गले मुर्दे ना उखाड़िए, एक नजरिया ये भी है, गले मुर्दे ना उखाड़िए। तो भैया जिसने अपना कत्ल छिपा के किसी को दफन किया होगा वही कहेगा गले, मिसालें दूंगा। एक मिसाल मैं यहां बयान कर, मिसाल क्या, दो वाक्य हैं, मिसाल गलत लफ्ज कहा मैंने, दो वाक्य सुनाऊंगा आपको, और एक वाक्य मैं इसके पहले भी सुना चुका हूं लेकिन सिलसिले में है इसलिए सुना दूं, और एक वाक्य बिल्कुल नया है, क्योंकि नया है इसलिए पहले नहीं सुनाया। 20वीं सदी में, यानी जो गुज़श्ता गुजर गई 1900 और 21वीं सदी में, जी ये इसकी सन 11 ये है, 21वीं सदी के 11वां महीना और 11वां साल है ये। तो इसमें दो वाक्य हैं। 20वीं सदी के शुरू में, अब सन मुझे नहीं याद, लेकिन 20वीं सदी के शुरू में यूनान के कोर्ट में एक केस दायर हुआ। 5000 बरस पहले, 2500 बरस पहले मरने वाले के सिलसिले में, सुकरात एक बहुत बड़ा हकीम था, बहुत बड़ा दानिश्वर था, स्कॉलर था, आलिम था, बहुत बड़ा आलिम था सुकरात, जिसको अंग्रेजी में सेक्रेटीज कहते हैं। उस वक्त के बादशाह से किसी मामले पर इससे इख्तिलाफ हो गया। यह आलिम था, स्कॉलर था, यह सही बात कह रहा था, बादशाह बादशाह था, आलिम नहीं था, वो बादशाहत की जिद में गलत बात कह रहा था। उसने आलिम से, स्कॉलर से ये बात कही कि तुम मेरी बात को यस करो, जो मैं कह रहा हूं मैं बादशाह हूं, जो मैं कह रहा हूं कहो ठीक कह रहे हैं। तो उसने कहा कि तुम हुआ करो बादशाह, मैं गलत को सही नहीं कहूंगा, मैं गलत को सही नहीं कहूंगा, तुम गलत कह रहे हो, ऐसा नहीं ऐसा है। तो उसने यह कहलवाया कि देखो, या तुम मेरी बात को सही मानो और नहीं तो मैं तुम्हें प्याला भिजवा रहा हूं, जो जहर का है वो तुम पी लो। दो बातों में से एक बात, आइदर आर,
या तुम मेरी बात पर यस करो और या जहर का प्याला पियो। तो उसने कहा कि देखो भाई, गलत बात को सही कहना मेरे लिए मुश्किल है, जहर का प्याला पी लेना मुश्किल नहीं है। मैं जहर का प्याला पी लूंगा सच्चाई के नाम पर, लेकिन बादशाह के दबाव में आके सही को गलत और गलत को सही कह दूं, ये नहीं होगा मुझसे। उसने अपने आदमी भेजे अफसरान और प्याला भेजा जहर का और कहा जाके उससे फिर पूछ लो दबा, अगर वो यस करता है तो प्याला वापस ले आना जहर का हमारा, और अगर नो करता है तो प्याला पिला देना उसे। वो लोग पिलाते क्या, वो उठा के खुद ही पी गया, खुद ही वो उठा के पी गया। तो पी गया तो मर गया जाहिर, भाई जब जहर का प्याला पी गया तो मर गया, मर गया। पूछने वाला कौन था, बादशाह ने भेजा था जहर का प्याला, इंक्वायरी कौन करता, तहकीकात कौन करता, बोलता कौन, किसको जिंदगी प्यारी नहीं थी, खत्म हो गई बात। ये 500 ईयर्स बीसी था, यानी हजरत ईसा से 500 बरस पहले। यह आदमी जो था यह हजरत ईसा से 500 बरस पहले था। अब 19वीं-20वीं सदी में यूनान के कोर्ट में सुकरात के कातिल के खिलाफ केस दायर हुआ, न कातिल जिंदा न मक्तूल जिंदा, बाकायदा केस लड़ा गया, बाकायदा पूरा जो कोर्ट का प्रोसीजर है वो अडॉप्ट किया गया, और जज ने बाकायदा जजमेंट लिखा कि हम सुकरात के कातिल को सजाए मौत देते हैं। वो पुलिस में भेजा गया, पुलिस ने रिपोर्ट लगाई कि वो मर चुका है, केस दाखिले दफ्तर किया गया, लेकिन पूरा प्रोसीजर बाकायदा हुआ। जब हमने यूनानियों से पूछा तुम तो बड़े पढ़े लिखे मशहूर हो, ये क्या खेल खेला तुमने, तो उन्होंने कहा नहीं बात ये नहीं है, वो भी एक यूनानी था जिसने उसको कत्ल किया था, हम भी यूनानी हैं, लिहाजा हम केस दायर करके ये साबित कर रहे हैं कि हम वो से यूनानी नहीं है जो आलिम को कत्ल कर दें, हम वो से है जो अजीजान गिरामी, इस मजलिस को पढ़ने और इस अशरे को पढ़ने में मेरी भी यही स्पिरिट है कि जिन्होंने आले रसूल को कत्ल किया वो भी मुसलमान हैं और हम भी मुसलमान हैं, लिहाजा हम केस दायर करके ये साबित करें कि हम वो से मुसलमान नहीं है। गिरामी ये गुज़श्ता सदी का केस था, यानी 1900 कुछ में ये केस दायर हुआ था और ये फैसला हुआ। अब आइए मैं आपको नया केस सुनाता हूं जो आज तक मैंने इस मेंबर से नहीं पढ़ा। आपके पड़ोसी बराबर के मुल्क में इसी साल सन 11 हिजरी में, सन 11 ईस्वी में, 2011 में एक जबरदस्त मूवमेंट चला कि उनके साबिक वजीर आजम जिनको फांसी दे दी गई थी, उस केस को दोबारा खोला जाए और इंक्वायरी की जाए कि वो केस पॉलिटिकली मोटिवेटेड था कि वाकई सही था। सूरत हाल यह है
कि जिस सदर ने फांसी दिलवाई थी जियाउल हक, वो भी जिंदा नहीं है। जिनको फांसी दी गई थी भुट्टो, वो भी जिंदा नहीं है। जिस जज ने फांसी की सजा लिखी थी मौलवी मुश्ताक, वो भी जिंदा नहीं है। लेकिन उनकी पार्टी जो है, उनकी पार्टी जो है, उसने हुकूमत से डिमांड की कि हमारे आदमी को सियासी तौर पर मजबूर करके फांसी दी गई, लिहाजा सरे नौ वाकये की इंक्वायरी हो। और इतना दबाव बढ़ाया कि हुकूमत को मजबूर करना होना पड़ा उस केस को दोबारा खोलने के लिए। उसका फैसला अभी नहीं आया है, लेकिन वो केस कोर्ट के अंदर मौजूद है। अभी इंतजार है कि उसका फैसला क्या आएगा। लेकिन इसका अंदाजा हो गया कि जो जिसकी पार्टी का कत्ल होता है वो इंक्वायरी, यह है मामला कि वो केस दोबारा खुल गया और अदालत ने उसको खोल दिया। एक प्रोसीजर है अदालत का, उसमें अपना चलता रहेगा। जो कुछ भी फैसला हो, जो कुछ भी सामने आए, इससे बहस नहीं। लेकिन इसका मतलब यह है कि पुराने वाकये जो होते हैं उनको याद किया जाता है दुनिया में। ये मेरा मुतालबा कोई नया मुतालबा नहीं है कि 1400 बरस के बाद ये कौन सा मुतालबा लेके आए हैं। दौरे जुल्म था, दौरे मुसीबत था, दौरे बनी मैया था, दौरे बनी अब्बास था, जालिम जाबिर बादशाहों का दौर था, हम चुप थे। अब सेकुलर स्टेट में भी जबान ना खुले, तो अजीजान गिरामी सबसे पहला मसला जो तारीख ने नाइंसाफी की है और धांधली की है, हमें उसकी इंक्वायरी करना। आइए मैं एक एक चीज पता जाऊंगा और एक चीज सामने आती चली जाएगी और हक और बातिल का फैसला होता चला जाएगा। सबसे पहला मसला अबू तालिब के ईमान का मसला है। बनी उमैया के हाथों बिके हुए मौर्रखीन ने, जिनके कलम बनी उमैया की दौलत ने खरीद लिए थे, अबू तालिब को काफिर लिखा कि अबू तालिब काफिर थे। और यह भी इकरार किया कि उन्होंने पैगंबर को पाला था। तो देखिए मौरख की चलत फिरत देखिए, रसूलुल्लाह को पाला था मगर काफिर मरे, और मरते वक्त तो रसूलुल्लाह अपना कान उनके मुंह के पास ले गए और कहा चाचा मेरे कान में कलमा पढ़ दीजिए, मगर उन्होंने ना पढ़ा ना पढ़ा। ये डाली हिला हिला के कहते हैं मौर्रखीन के ना पढ़ा, ना पढ़ना था ना पढ़ा, जैसे दूसरा कान इनका लगा हुआ था। ये सुन रहे हैं के बाद कहा कि चूंकि रसूल का पाला है लिहाजा अल्लाह ने अजाब में उनके तख़फ़ीफ़ कर दी है।
अदाब में तख़फ़ीफ कर दी है। अब घटाया क्या है अदाब, ये भी सुन लीजिए कि वो जहन्नम में गट्टो गट्टो खड़े होंगे, पूरे नहीं, गट्टों तक पैर के वो जहन्नम में खड़े रहेंगे, लेकिन उस आग की गर्मी से उनका दिमाग इस तरह पक रहा होगा जैसे पतीली पकती है आग के ऊपर। ये रसूल को पालने का अल्लाह करीम इनाम दे रहा है। और जरा ये देखिए आप कि ये मुअर्रिखीन इस्लाम हो कहां तक आए। तारीख का एक रुख देखिए, ये हदीसें जो गढ़ी जाती थी ये एक नहीं गढ़ी जाती थी, ये जोड़ा जोड़ा गढ़ी जाती थी, दो दो दोनों परिणाम मिलता था। एक तो ये सुन लिया आपने कि अबू तालिब काफिर थे, अब दूसरी सुनिए। दूसरी हदीस ये है कि अबू सुफियान मोमिन थे। अबू सुफियान मोमिन थे, जब तक काफिर रहे जब तक तो ठीक है, उन्होंने रसूल की मुखालिफत की, लेकिन जिस दिन कलमा पढ़ लिया उस दिन से मुखलिस इस्लाम हो गए और उसके बाद वो मोमिन मरे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, भाई क्या इल्मी इजाफा फरमाया है। तो भाई इसी बात के ऊपर मामला भी फैसल हो जाए मेरे ख्याल में, अब झगड़ा आगे ना बढ़े, यही पर फैसल हो जाए और सब मिलके अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगे कि पालने वाले जितने मोमिन हैं सब एक साथ रहें, जितने काफिर हैं सब एक साथ रहें। समझे आप? अब भाई काफिर काफिर एक ठिकाने पर आए, मोमिन मोमिन एक ठिकाने पर। अबू सुफियान जहां रहता है वहां अल्लाह आपको रहने नसीब करे, और पालने वाले हमें वहां रखना जहां अबू तालिब रहे। इसलिए कि हमने जो तारीख से नतीजा निकाला वो ये निकाला कि तारीख में दो मोमिन मिले, दो काफिर मिले, दो मोमिन मिले, दो काफिर मिले। एक अबू सुफियान मोमिन मिला और दूसरा मोमिन तारीख में यजीद मिला। तो कहते हैं वो मोमिन था, रज़ी अल्लाह कहने में कोई हर्ज नहीं है। और दो काफिर मिले, एक अबू तालिब काफिर मिले और दूसरे काफिर हम लोग हैं। दूसरे काफिर हम लोग हैं जो आज़ादारी करते हैं, मातम मजलिस करते हैं, ताजिया रखते हैं, हिस्सा बांटते हैं, ये इमाम हुसैन की याद मनाते हैं, ये लोग सब काफिर हैं। और एक अबू तालिब काफिर थे और एक मोमिन वो था, एक मोमिन वो था। तो चलिए अब इसमें हमारे नौजवान बिगड़ते हैं, खैर यहाँ तो हिंदुस्तान में माहौल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बाद जगह दीवारों तक पर लिखा मिलता है, समझे आप? खैर वो लिखे इससे क्या फर्क पड़ता है, लेकिन ये कि इससे एक बात का अंदाजा हो गया कि ईमान और कुफर का मेयार मुय्यन हो गया। जो नाना से लड़े वो मोमिन,
जो नाना से लड़े वो मोमिन, जो नवासे का जो नाना से लड़े वो मोमिन, जो नवासे को कत्ल करे वो मोमिन, जो नाना को पाले वो काफिर, जो नवासे पर रोए वो काफिर। ये मसला जबकि अबू तालिब ने उस वक्त नुसरत रसूल की जब आपकी उम्र मुबारक सिर्फ 5 बरस थी, उम्र शरीफ 5 बरस थी, जब आपके जद्द बुजुर्गवार हजरत अब्दुल मुत्तलिब की रहलत हुई। अब्दुल मुत्तलिब अपने पोते की परवरिश और खाना काबा की कुंजी, ये दो चीजें अबू तालिब को देखे गए। अबू तालिब ने खुद साहिब औलाद होते हुए भतीजे को इस तरह पाला कि उसको कोई कमी महसूस ना होने दी, और जब खतरे का जमाना आया और उसकी जान को खतरा महसूस होने लगा तो अबू तालिब ने हर मर्तबा खतरे में अपने बेटों को डाला और अपने भतीजे को प्रोटेक्ट किया। दुनिया में ऐसा कोई साहिब औलाद न मिलेगा जो दूसरे की औलाद के लिए अपनी औलाद को खतरे में डाले, लेकिन अबू तालिब ने यह कारनामा अंजाम दिया। जब रसूलुल्लाह ने ऐलान रिसालत किया तो दावत अशीरा में अबू तालिब मौजूद थे सरपरस्त के तरीके से, जो लोगों को गड़बड़ करने से उनकी महज नजर का रोब यह था कि अबू लहब जैसे लोग गड़बड़ नहीं कर पाए। कहने को जो जिसका दिल चाहे कहे, लेकिन उसी दावत शीरा में अबू तालिब के कमसिन लड़के ने, जिसकी उम्र 12-13 बरस थी, उठ के रसूल की नुसरत का वादा किया था। देखिए बहुतेरी चीजें ऐसी है जो तारीख धोखे में लिख जाती है, उससे पकड़ा जाता है मुजरिम। लड़का जवान हो गया, कारोबार से लग गया, धंधा संभाल लिया, सर्विस में आ गया, शादी ब्याह हो गया, बाल बच्चे हो गए, अब हमारी नहीं सुनता। इसकी मिसालें तो आपको दुनिया में बहुत मिलेंगी, कहता वो साहबजादे अब हमारी नहीं सुनते हैं, अब जो उनकी समझ में आता है वो करते हैं, हम नहीं जिम्मेदार हैं उनके। अब उनकी शादी ब्याह हो चुका है, उनके बाल बच्चे हैं, वो अपना बाकायदा धंधा अपना संभालते हैं या अपनी सर्विस करते हैं, हम लाख कहते हैं, वो हमारे पास आते भी नहीं, बहुत कम आते हैं, जब मिलते हैं कहीं सलाम कर लेते हैं, हमसे ताल्लुक नहीं है उनसे। जवान लड़के के लिए तो कहा जा सकता है, लेकिन 12 बरस का लड़का आपकी नहीं सुनता, 10 बरस का लड़का आपकी नहीं सुनता, तो यह आपके कंट्रोल की खराबी है। देखिए जवान लड़का, ब्याह वाला लड़का, कारोबार करता हुआ लड़का नहीं सुनता, ये तो दुनिया में सैकड़ों मिसालें इसकी इसी बंबई में मिल जाएंगी, ढूंढने नहीं जाना पड़ेगा। लेकिन 12 बरस का लड़का नहीं सुन रहा है, यह बात हमारी समझ में नहीं आती कि 12 बरस का लड़का नहीं सुन रहा है। अबू तालिब का 12-13 बरस का लड़का खड़े होकर नुसरत का वादा कर रहा है, अबू तालिब खड़े हुए नहीं कहते बेटा ये क्या कर रहे हो, काफिर थे। शाबे अबू तालिब में मुसीबतें झेल रहे हैं, काफिर थे। रसूल की जान की हिफाजत कर रहे हैं, काफिर थे। प्रोटेक्शन दे रहे हैं, काफिर थे। तारीख ने अबू तालिब के साथ नाइंसाफी की है। उसकी वजह है,
उसकी वजह है कि पहले कोशिश यह की होगी कि हमारे बुजुर्गों का कुफर छिप जाए। वो तलवारें ले लेके रसूल के सामने मैदान में आए थे, वो कुफर छिपने वाला नहीं था। कहा हमारे दामन का धब्बा तो धुलेगा नहीं, इनके दामन पर भी एक लगा दो। यह है मामला अबू तालिब के साथ नाइंसाफी की। और आगे आइए, खदीजा के साथ नाइंसाफी की। 25 बरस रसूल का साथ रहा, 25 बरस जो साथ रहा रसूल ने दूसरी शादी नहीं की। चंद बरस जिन बीबियों का साथ रहा उनके लिए तारीख के पास वरक के वरक हैं। 25 बरस जिनका साथ रहा उसके लिए तारीख के पास आधा पेज भी नहीं है जी। खदीजा, खदीजा से यूं अदावत निकाली 40 बरस की थी, और इतना प्रोपेगेंडा किया, इतना प्रोपेगेंडा किया 40 बरस का, इतना प्रोपेगेंडा किया कि हमारे बहुत से कहने लगे 40 बरस की थी। इस आग की गर्मी हमारे घर में आ गई, इतना झूठ बोली तारीख, इतना झूठ बोली तारीख डट के कि 40 बरस की थी, 40 बरस की थी, 40 बरस की थी। हम कहते हो दिमाग अप्लाई करते हो? अरब में 10 बरस की लड़की मां बन जाती है। जो 15 बरस रसूलुल्लाह से बड़ी हो तो खानदान में किसी ने ना कहा कि इतनी बड़ी औरत से शादी क्यों कर रहे हो? दौलतमंद बहुत थी। अच्छा, दौलतमंद बहुत थी तो जब शादी कर ली थी और इस्लाम आया था, दुश्मनी थी, कोई एक तो कहता कि तुमने दौलत की लालच में शादी की थी। चालीस बरस का प्रोपेगेंडा, 40 बरस की थी, 40 बरस की थी, 40 बरस की थी, फुला ने लिखा है, फुला ने लिखा है, फुला ने लिखा है। हम अब बिके हुए कलमों की कीमत क्या? दिमाग अप्लाई करो। 40 बरस की थी, कहां थे 40 बरस की थी? तबकात इब्ने साद, नाम लिख लीजिए, या याद कर लीजिए, रिकॉर्ड हो रहा है। एक किताब है बड़ी मशहूर, हमारी नहीं दूसरे घर की किताब है, तबकात इब्ने साद। बाद में कहिएगा, याद दिला दूंगा किताब का नाम। तबकात इब्ने साद में लिखा है कि जिस साल काबे पर हाथियों का हमला हुआ उस साल रसूलुल्लाह पैदा हुए, और ये सब ने लिखा है। आमतौर से ये हर किताब में लिखा है कि जिस साल काबे पर हाथियों का हमला पैदा हुआ उस साल रसूलुल्लाह पैदा हुए, और उसी तबकात इब्ने साद में लिखा है कि काबे पर हाथियों के हमले से 3 बरस पहले खदीजा पैदा हुई। तो खदीजा और रसूल की उम्र में कितना फर्क है? 3 बरस। जब ये 25 बरस के थे तो वो 28 बरस की थी। देखिए, इतने फर्क के साथ शादियां होती हैं, सिवाय खानदानों के जहां डेट ऑफ बर्थ मालूम होती है, किसी की एज माथे पर नहीं लिखी होती है। कभी कभी बीवियां मियाओं से 2-3 बरस बड़ी होती हैं, ये कोई नई बात नहीं है, और उसके साथ तारीख लिखती है कि खदीजा का जो पैगाम आता था खदीजा इनकार कर देती थी, रसूल के साथ इनकार नहीं किया, इसलिए उनकी शादी रसूल से हो गई। और ये इनकार क्यों करती थी इसका रीजन तारीख ने नहीं लिखा, इसका रीजन हमें मालूम है अपने घर में बैठे बैठे। वजह यह है कि खदीजा उसी दीन पर थी जिस दीन पर खानदान रिसालत था।
खदीजा उसी दिन पर थी जिस दिन पर अबू तालिब थे, जिस दिन पर खानदान रिसालत था। 3 बरस का फर्क है। 3 बरस के फर्क को न जाने किस जज्बे ने 15 बरस का फर्क बना दिया, या कुछ माइनस प्लस का झगड़ा है कि कहीं से काटा गया, कहीं ऐड किया गया। सलावात भेजते हैं मोहम्मद वाले। गिरामी ये बीबी खदीजा थी, और फिर इनका एहसान है इस्लाम पर। रसूलुल्लाह 2 मरतबा इनका सामान्य तिजारत लेके तशरीफ ले गए। अरब की दौलतमंद खातून थी, और जब ऐलान इस्लाम के बाद सरकार दो आलम के रुख मुबारक पर परेशानी देखी तो तड़प गई। कहा, मैं कुछ चेहरा अकदस पर फिक्र के आसार देख रही हूं। फरमाया, खदीजा सही कहती हो, मुझे फिक्र है। कहा, मुझे भी तो मालूम हो क्या फिक्र है। कहा, मुझसे अपने मानने वालों के फाके नहीं देखे जाते। अब मुसलमान जो कलमा पढ़ चुके हैं बहुत परेशान हैं। तो कहा, ये मेरी दौलत किस दिन के लिए, ये मेरी दौलत किस दिन के लिए, ये आप ही का माल है, आप खर्च कीजिए मुसलमानों पर। ये लीजिए, खदीजा की दौलत बटने लगी, घरों से धुआं उठने लगा, सर चेहरों पर सुर्खी दौड़ने लगी, भूख से रोते हुए बच्चों को नींद आने लगी। समझे आप, खदीजा ने अपनी सारी दौलत राह इस्लाम में लुटा दी। सुभान अल्लाह, बीबी सुभान अल्लाह, माँ बनी थी तो माँ का हक अदा कर दिया। कभी अपने बच्चों को फाके से नहीं देख सकती। खदीजा ने सब कुछ राह खुदा में लुटा दिया, और आखिर में जब दुनिया से रुखसत हुई है तो घर में कुछ न था, घर में कुछ न था, सब कुछ राह खुदा में तकसीम हो चुका था। अबू तालिब ने अल्लाह की राह में अपना असर खर्च किया, खदीजा ने अल्लाह की राह में अपनी दौलत खर्च की। बड़ा दुख होता है जब हमसे लोग अजनबी बन के पूछते हैं, अंदाजन कितनी दौलत होगी खदीजा के पास, मक्के में वसाइल कितने थे, आमदनी कितनी थी, कितना असर होगा अबू तालिब के पास। ना मैं अबू तालिब का सेक्रेटरी था जो मैं अबू तालिब का असर बताऊं, और ना खदीजा की बैलेंस शीट बनाता था जो खदीजा की दौलत बताऊं। तारीख में आपने भी पढ़ा होगा, तारीख में मैंने भी पढ़ा है, खदीजा की दौलत के लिए भी पढ़ा है
अबू तालिब के असर के लिए भी पढ़ा है। लेकिन हाँ एक बात है कि अगर किसी को मालूम करने का शौक ही है तो थोड़ी मेहनत करे मालूम हो जाएगा, थोड़ी मेहनत करे मालूम हो जाएगा। इसलिए कि बम्बई कारोबारी शहर है, दो आदमियों ने मिलकर एक छोटा सा धंधा शुरू किया, 10-10 लाख रुपए लगा के 20 लाख रुपए से एक छोटा सा कारोबार डाला, यहाँ साल भर में वो 1 करोड़ का हो गया, तो पैसे की कीमत बढ़ी और 20 लाख की दुकान साल भर में 10 लाख की रह गई तो पैसे की कीमत घटी। तो भैया जो चीज में बरकत होती है पैसे की कीमत बढ़ती है, नुकसान होता है पैसे की कीमत घटती है। इस्लाम के पास ना कोई असर था ना कोई दौलत थी, जो मुसलमान सर उठा के चलिए समझिए अबू तालिब का असर शामिल है, जो मुसलमान रोटी खाए समझिए खदीजा का पैसा जान। अज़ीज़ाने गिरामी, मैं तो यह समझता हूं कि 1 साल के अंदर रजब और रमजान 2 महीने के अंदर अबू तालिब और खदीजा की रहलत हो गई। बीबी खदीजा और जनाबे अबू तालिब की रहलत 1-2 महीने के अंदर हो गई। 26 रजब को रहलत हुई जनाबे अबू तालिब की और 10वीं रमजान को रहलत हुई खदीजा की। भाई इतने दिन में 1.25 महीने में दोनों भी की रहलत हो गई। तो रसूल ने उस साल को आमुल हुजन करार दिया, यानी गम का साल, गम का साल। लोग कहते हैं इस्लाम में 3 दिन गम है, तो आपके मुर्दों का होगा 3 दिन गम। रसूल के घराने का गम साल भर मनाया जाता है और अज़ीज़ाने गिरामी जब दोनों की रहलत हो गई तो अल्लाह ने अपने हबीब को हुक्म हिजरत दिया। देखिए वो अल्लाह जो फिरौन के महल में मूसा को पलवा सकता है, क्या मक्के में मोहम्मद को नहीं रख सकता था? वो अल्लाह जो फिरौन के महल में मूसा को पलवा दे, क्या वो अल्लाह माजल्ला माजल्ला खाकम बदान कमजोर हो गया था जो मक्के में मोहम्मद को नहीं रोक सकता था अबू तालिब और खदीजा के बाद? जो कह रहा हूं उसको तवज्जो करें सुनने वाले, मेरा अकीदा यह है कि हुक्म हिजरत मशीयत का अबू तालिब और खदीजा को खामोश खिराज अकीदत है। इसलिए कि अगर उसके बाद भी रहते तो लोग कहते खदीजा की दौलत तो अबू तालिब का असर नहीं, वो फुला की दौलत थी, वो फुला का असर था। गिरामी जब खदीजा और अबू तालिब जाने लगे तो इस्लाम को बेसहारा छोड़ के नहीं गए। असर एक ऐसी चीज है जो वक्ती होता है। मैं हूं यहां, मेरा असर है, मान लीजिए मैं चला गया, अब वो असर खत्म हो गया। दौलत भी वक्ती चीज होती है, जब तक पैसे हैं जब तक आप उससे चीज खरीद सकते हैं। जब जेब में पैसे खत्म हो गए तो अब आपके पास वो ताकत नहीं रही जिससे आप कोई चीज खरीद लें। तो दौलत भी वक्ती चीज है, असर भी वक्ती चीज है।
होता है, खर्च हो जाता है, खत्म हो जाता है। अबू तालिब ने इस्लाम की जरूरत पर अपना असर दिया, खदीजा ने इस्लाम की जरूरत पर अपनी दौलत दी। लेकिन खाली इतना ही नहीं किया, दोनों ने फिक्स डिपॉजिट में भी माल डाला ताकि उसका इंटरेस्ट हमेशा इस्लाम को मिलता रहे, उसका इंटरेस्ट हमेशा इस्लाम को मिलता रहे। अबू तालिब ने एक बेटा नजर दिया, खदीजा ने एक बेटी नजर दी। तालिब ने बेटा नजर दिया अल्लाह की राह में, खदीजा ने एक बेटी नजर दी अल्लाह की राह में। अल्लाह ने दोनों नजरों को कबूल फरमाया, अल्लाह ने दोनों नजरों को कबूल फरमाया। अबू तालिब की नजर को भी कबूल किया और बीबी खदीजा की नजर को भी कबूल किया। कबूल करने की सनद यह है कि अपना हुक्म भेज के दोनों की शादी करा दी। अब जो नस्ल चली तो वो नस्ले अबू तालिब भी है, नस्ले खदीजा भी है, यहां से वहां तक आज तक इस्लाम कायम है। सलावत पर मोहम्मद। अज़ीज़ाने गिरामी, मक्के में इस्लाम की मदद के लिए अबू तालिब और खदीजा थे। जब हुज़ूर मदीने आ गए तो इस्लाम की मदद के लिए अली थे और फातिमा थी। तारीख में एक दिन ऐसा भी आया जिस दिन इस्लाम को बचाना था, वरना इस्लाम की कश्ती डूब जाती। 1,24,000 अंबिया की तबलीग सिमटी तो मोहम्मद की 23 बरस की तबलीग बनी, और मोहम्मद की 23 बरस की तबलीग सिमटी तो आशूरे का एक दिन बना। खदीजा की नुमाइंदगी भी थी और अबू तालिब की नुमाइंदगी भी थी, शहजादी फातिमा जहरा की नुमाइंदगी भी थी और मौला अली की नुमाइंदगी भी थी। वैसे तो हुसैन के साथ सब आए थे, मगर एक भाई आया था जो हुसैन का आलमदार था। और एक बहन आई थी जो हुसैन की मां की विरसादार थी। अंदर का इंतजाम बहन संभाले थी, बाहर का इंतजाम भाई संभाले थे। मदीने से काफिला निकला तो बहन साथ थी, भाई भी साथ था। हुसैन ने कुछ को रोका, कुछ को मदीने से वापस किया, जैसे जनाबे मोहम्मद हनफिया, कुछ को मक्के से वापस किया, जैसे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जाफर, एक को पहले भेज दिया कूफे, जैसे जनाबे मुस्लिम, लेकिन भाई साथ रहा, भाई हर मंजिल पर साथ रहा।
और बहन भी साथ रही। इब्ने अब्बास की रवायत है कि हुसैन से कहा उन्होंने कि आप जा रहे हैं तो सैदानियों को न लिए जाइए, तो पसे पर्दा से आवाज आई, इब्ने अब्बास क्या तुम ये चाहते हो कि हम अपने सईद और सरदार को छोड़ दें? कहते हैं मैं पहचान गया आवाज, अकीले कुरैश हजरत ज़ैनब बोल रही थी। बहन भी साथ थी, भाई भी के साथ, और भाई भी साथ था। और अजीजा नगरा में हर चीज तारीख में लिखी नहीं होती, कुछ लिखी भी होती है। ये जो रास्ता गुजरा है मदीने से मक्के तक और मक्के से करबला तक, इसमें सैकड़ों खतरे थे, इसलिए कि जमाना आले रसूल का दुश्मन था। ये औरों के लिए पुरमन हो, लेकिन हुसैन के लिए ये पुरमन रास्ता नहीं था। लिहाजा तारीख बताती है कि दो जवान हुसैन के दहने बाएं चलते थे। अदब से एक दो कदम पीछे मगर दहने बाएं, एक 18 बरस का जवान बेटा और दूसरे 34 बरस का जवान भाई, ये दोनों साथ साथ चलते थे। और अजीजा ने गिरामी, बेटे ने तो एक मिनट के लिए बाप का पहलू छोड़ा ही नहीं, एक सेकंड के लिए बाप के पहलू से नहीं हटा। और भाई का मामला यह था कि कभी मौला की सवारी के पास, कभी बहन की अमारी के पास। कभी भाई की सवारी के पास, कभी बहन की अमारी के पास। ये मंदिर आशूरे के दिन असर के करीब तक रहा, मगर एक वक्त वो आया कि अब्बास चले गए, अब्बास के बाद अली अकबर भी चले गए। अब जो हुसैन मैदान में आए तो फनदर यमीनन व शिमाल, अजरकुम अल्लाह। नजर यमीनन व शिमाल, दहने बाएं देखा, अब अब्बास भी नहीं है, अब अली अकबर भी नहीं है, हुसैन खेमे से अकेले निकले। खेमे का पर्दा भी जैनब ने उठाया, रकाबे फरज भी जैनब ने थामी। मीर अनीस कह गए हैं, भाई न वो भतीजे न वो नूरे आयन थे, दो बहने रोने वाली थी और एक हुसैन थे, हुसैन अकेले निकले। ए हुसैन के शेरों, ए बनी हाशिम के जवानों, सैयदा का लाल मक्तल में अकेला।